ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤ ਸ਼ੀਲਤਾ ਇਸ ਕਦਰ ਘਟ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਮਾਮੂਲੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਝਗੜੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਜੇ ਹ ਇੱਕ ਮਾਮਲਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਸ਼ੌਣੀ ਦੇ ਇੱਕ ਹਸਪਤਾਲ ਤੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਵੀਡੀਓ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਕਾਫੀ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਸਪਤਾਲ ਦਾ ਸਟਾਫ ਡਾਕਟਰ ਅਤੇ ਇੱਕ ਨਰਸ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਥੱਪੜ ਮਾਰ ਰਹੀ ਨੇ ਇਸ ਸਬੰਧ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਦੋਵਾਂ ਧਿਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਨ ਤੋਂ ਸਾਫ਼ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਸੋ ਵਾਰਲੇ ਵੀਡੀਓ ਸੰਬੰਧੀ ਜਦੋਂ ਸੀਨੀਅਰ ਡਾਕਟਰ 파ਰਤ ਪੂਸ਼ਣ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੁੱਟਮਾਰ ਦਾ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਜਿਸ ਦਾ ਪਤਾ ਹੋਰ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਤੇ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕੁਝ ਰੰਜਿਸ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸੇ ਸੰਬੰਧੀ ਰਿਪੋਰਟ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਸੀਨੀਅਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਲਹਾਲ ਮੁਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ये मामला मेरी नॉलेज में था और ये जो हुआ है इंसिडेंस ये सैटरडे को अली सवा नौ बजे के करीब हुआ है तो मंडे को मेरे को इसके बारे में पता चला जब साढ़े दस ग्यारह बजे ये जो आंचल है जो हमारी स्टाफ मेंबर है कंट्रेक्चुअल है एन और इसके साथ इसकी मदर और साथ में दो स्टाफ मेंबर जो ग्रुप और दीपिका मेरे रूम में है आंचल की मदन ने मेरे को कंप्लेंट की कि आपके हॉस्पिटल में जो साहेब भट्टी रेडियोग्राफ़र है उसने मेरी लड़की को बहुत बुरी तरह पीटा है और आप उसके खिलाफ कार्रवाई करें तो इसके बाद मैं जो स्टाफ मेंबर दूसरे थे उन्होंने भी इसको टेस्टिफाई किया कि हाँ सर हमारे सामने हुआ है ये और हमने हटाने की काफ़ी कोशिश की और दोनों को अलग किया तो मैंने फिर जो हमारा स्टाफ है अंचल है उसको मैंने बोला कि आप मुझे लिखित में इसकी कंप्लेंट की कॉपी दो मैं सी मैडम से बात करूँगा और उसके बाद मैंने उनकी मदद को एश्योर किया कि हाँ मेरे को इंक्वायरी करके मैं आपको जो भी दोषी है उनके खिलाफ़ कार्रवाई की जाएगी उसके बाद मैंने जो ग्रुप को बुलाया जो स्टाफ नर्स थी कि ये कहाँ पे हुआ इंसिडेंट इंसीडेंस क्योंकि उनके सामने हुआ था तो मैंने उनसे पूछा ये कहाँ पे हुआ तो उन्होंने बोला कि रूम नंबर पाँच में स्पेशलिस्ट ओ में हुआ है तो वो जो रूम है हमारा अंडर सीसीटीवी सर्वेलेंस है तो उसमें मैंने उस टाइम की वीडियो निकाली और उसको सेव की मैंने वीडियो जो कि अपने सी मैडम के साथ मैंने शेयर कर दी है और उसमें जो भी आप वीडियो आपके पास है आप देख रहे हैं दोनों में हाथों कोई झगड़े की कोई पता लगे हाँ यह हॉस्पिटल का कोई मैटर नहीं है इसमें हॉस्पिटल का कोई रिलेशन नहीं है और ये इनके पर्सनल इश्यूज हैं और जय अगर स्टाफ की माने तो ये पहले भी इनके बीच में ये होता रहता है ऐसी छोटी मोटी बहस वरबली भी चलती रहती हैं तो इस बार ये बहुत ज़्यादा हुआ है तो इसका मैंने मैडम के संज्ञान में कल ला दिया था और आज मैं अपनी लिखित रिपोर्ट जो है मैडम को सबमिट करने जा रहा हूँ उसके बाद भी जो मैडम उचित कार्रवाई है वो मैडम करेंगे तो सर एक बार दोनों कर्मचारियों को कहने की ड्यूटी से से आने से मना कर दिया गया हाँ दोनों उनको उनकी ड्यूटीज वापस ले ली गई हैं और फिलहाल उनकी ड्यूटीज़ को सस्पेंड कर दिया गया है जब तक तो कोई फर्दर इंक्वायरी में जो भी कार्रवाई बनेगी उसके बाद तेज़ चैनल फिरोजपुर तो सिंह